हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ BBMS एंड ये रहा मेरा कीबोर्ड। आ चुका है फाइनली मेरे घर पे एंड हम इसको जा रहे हैं अनबॉक्सिंग करने। होप सो आपको मेरा अनबॉक्सिंग अच्छा लगे। 1 महीने के बाद के आसपास मैं इसका एक अच्छा सा रिव्यू वीडियो भी आपको बना के दिखा दूंगा कि ये कीबोर्ड कैसा काम करता है एंड मेरे को हेल्पफुल हुआ कि नहीं इसको परचेज करना। सो लेट्स गेट इनटू द वीडियो एंड अनबॉक्स इट। पूरा टेप ही टेप है। मैं ट्राई करता हूँ नीचे से थोड़ा सा, शायद ये वाला टेप कट जाए। तो सारी चीज़ें कैंची से तो मैं नहीं काट सकता, मैं कैंची लेके बैठा था। तो ये इतना टेप से रैप्ड है कि मेरे को कटर यूज़ करना पड़ रहा है काटने के लिए। वेट, यहाँ से ट्राई करता हूँ, शायद खुल जाए जल्दी से। A few moments later. काफ़ी मेहनत लगा इसको खोलने में, बट फाइनली ये निकल चुका है। काफ़ी सुंदर बॉक्स है। पहले हम लोग बॉक्स को थोड़ा निहार लेते हैं। बॉक्स के चारों तरफ ब्रांडिंग किया हुआ है RK75 का, अच्छे से RK गेम कीबोर्ड। लेट्स ओपन इट। ऑलराइट, खुल गया। सो ये रहा मेरा कीबोर्ड गाइस। ऊपर एक कवरिंग है, इसको हटाएंगे तो कीबोर्ड आ जाता है हाथ में। ओके, इसके अंदर एक यूज़र मैनुअल है फर्स्ट, जो हम लोग बाद में पढ़ेंगे, अभी नहीं। आप लोग देख सकते हो। फाइनली ये रहा मेरा कीबोर्ड। दिस इज़ क्वाइट ब्यूटीफुल। यहाँ पे ब्रांडिंग है, फिर नीचे साइड पर ब्रांडिंग है। हम लोग को नीचे में ये वाले चीज़ें मिल जाए जिससे हम लोग उठा के रख सकते हैं। इसके अंदर भी रबर दिया हुआ है, काफ़ी सुंदर है ये। एनीवे, दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल। और क्या है मेरे बॉक्स में, हम लोग वो भी देख लेते हैं। और हमारे बॉक्स में है कुछ की कैप्स, एक तो की रिमूवर। अब हम लोग बॉक्स को भी साइड में रखते हैं। सो ये रहा कीबोर्ड, ये कुछ की कैप्स एंड ये रहा टाइप सी केबल। इट्स ब्यूटीफुल। कितना सुंदर साउंड कर रहा है ये, बहुत सॉफ्ट है। मैं जानबूझ के ज़्यादा साउंड वाला कीबोर्ड नहीं ऑर्डर किया क्योंकि मेरे को सॉफ्ट साउंड चाहिए था। या तो रात को मैं जब टाइपिंग करूँगा पूरा घर को मालूम चलेगा मैं लिख रहा हूँ। काफ़ी लंबी केबल है भाई। दिस इज़ द टाइप सी केबल। ये कुछ स्विचेस हैं जो क्लिकेबल है एंड ये एक तो स्विच रिमूवर है, या तो हम लोग बोलेंगे एक्सट्रैक्ट करने के लिए, खींच के निकालने के लिए। इसका हम लोग अभी यूज़ तो नहीं करेंगे। बाकी कीबोर्ड ये रहा। तो आपने फाइनली इसका साउंड सुन ही लिया होगा एंड काफ़ी सुंदर कीबोर्ड भी है। बाय द वे, कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है एंड हम लोग इसके ऊपर एक फुल रिव्यू वीडियो भी बनाने वाले हैं 3 महीने के यूज़ के बाद। आई होप सो वो भी आपको बहुत पसंद आएगा। डो नॉट फॉरगेट टू लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल। ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। हम लोग और भी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स का अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाते रहेंगे। बाय बाय।